दूध की गुणवत्ता को बनाए रखने और दूध दोहने की प्रक्रिया को आसान बनाने के लिए एक बड़े स्तर पर मिल्किंग मशीन का सहारा लिया जा रहा है। इस मशीन के ज़रिए न केवल दूध निकालने का काम जल्दी हो जाता है, बल्कि इसके ज़रिए थनैला जैसे रोग होने की संभावना भी कम हो जाती है। इसके साथ ही ये पशुपालक की जेब पर भी भारी असर नहीं डालती। आपको बता दें कि ये दूध दोहने की मशीन रखरखाव में काफ़ी सस्ती पड़ती है।